छाती में जमा हुआ कफ और खांसी को दूर करने के लिए हम घरेलू उपाय आपको बताने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अगर आप इस उपाय को करेंगे तो आपको बाहर की दवाई लेने की ज़रूरत नहीं होगी और नेचुरली आप देखेंगे कि आपकी छाती में जमा हुआ कफ निकल जाएगा और आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी। उसके लिए हमें यूज़ करना है पान के पत्ते का। पान के पत्ते को हमें पानी में उबालना है और उसी पानी को हमें पीना है। उससे आप देखेंगे कि आपकी छाती में जमा हुआ कफ निकल जाएगा और उसके अलावा आपकी जो खांसी है वो दूर हो जाएगी। तो ये आप उपाय कर सकते हैं अपनी खांसी के लिए और छाती में जमा हुआ कफ को दूर करने के लिए।